एक दिन एक छोटी सी चिड़िया अपने घोंसले से बाहर निकली। वह आसमान में उड़ते उड़ते हंसते हुए बादलों के बीच जा पहुंची। उसकी दोस्त एक छोटी सी गिलहरी एक पेड़ की शाखा पर बैठी थी। चिड़िया ने गिलहरी से कहा, आओ चलो एक मजेदार खेल खेलते हैं। गिलहरी ने पंख फैलाते हुए कहा, हाँ क्यों नहीं। वे दोनों मिलकर खोजना नाम का खेल खेलने लगे। चिड़िया ने कहा, मैं छोटे छोटे फूलों के खिलने की आवाजें खोतूंगी। और गिलहरी ने कहा, मैं अपनी कलाई से पेड़ के फल छिपाने का काम करूंगी। दोनों ने जोर से हंसते हुए खेल खेला। खेल खेलते खेलते वह जंगल के अंधेरे कोनों में पहुंच गए, जहां चांद की चांदनी बिछी हुई थी। अचानक उन्हें एक चमकदार तारे की रोशनी दिखी। गिलहरी ने कहा, चलो हम उस तारे के पास चलते हैं। चिड़िया सहमत हुई और दोनों ने तारे की तरफ दौड़ लगाई। जब वे तारे के पास पहुंचे तो उन्हें एक अद्भुत दृश्य मिला। तारे की रोशनी से जंगल की हरियाली और भी खूबसूरत लग रही थी। उन्होंने वहां बैठकर तारे की रोशनी में एक दूसरे से अपनी प्यारी कहानियां शेयर की और इस तरह उनकी दोस्ती और भी गहरी हो गई। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि दोस्ती और साझा करने से हम हमेशा खुश रह सकते हैं। खेल, मजाक और मिलकर समय बिताना सबसे बड़ा उपहार है।